अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने प्रोग्राम में समोसा चाट बना रही हूँ। समोसा चाट बनाने के लिए हमें आलू के समोसे चाहिए होंगे और छोलों का हमें चाट बनाना होगा। तो सबसे पहले हम छोले के चाट बनाते हैं। इसके लिए 2 कप बॉयल चने हैं और ये 1 कप बॉयल चने मैंने अलग कर लिया। इसको आधा कप पानी के साथ ब्लेंड कर लेंगे। ये हाफ़ टी स्पून हल्दी है, 1 टीस्पून मैं लाल मिर्च यूज़ करूँगी, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, नमक जितना हस्बे ज़ायका, और ये कूटी लाल मिर्च है और ये धनिया भून के इसको कूटा हुआ हाफ़ टी स्पून। सबसे पहले मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी 1 कप चने को। और ये 3 टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया। इसमें धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च, नमक, कूटी मिर्च और ज़ीरा पाउडर डाल के इसमें ब्लेंड किया हमने जो चने वो, और 2 कप जो हमारे पास बॉयल चने थे वो, और इतना पानी डाल के इसको हमें स्लो हीट पे पकाना है। ये बिल्कुल गल के नरम हो जाए। ये देखें हमारे चने रेडी हो गए। इसको थोड़ा ठंडा कर लेना हमने। और ये धनिया पुदीने की हरी चटनी है इमली की, और ये इमली की मीठी चटनी है। इसकी रेसिपी आपने देखना है तो इसके लिंक में आप जाके इसकी रेसिपी देख सकते हैं। ये मैंने 7 से 8 जो है समोसे इसको फ्राई कर लिया है। इसको हम तोड़ लेंगे। ये कुछ टमाटर हैं, धनिया पुदीना, 1 छोटा प्याज और 1 हरी मिर्च, इनको मैंने चॉप कर लिया है। ये 1 कप दही है और उसमें 1/4 टीस्पून सॉल्ट डाल के बस इसको मैंने ब्लेंड कर लिया है। और ये पापड़ी है, ये मैंने रेडीमेड ली है। तो सबसे पहले मैंने समोसों को तोड़ लिया। इसके बाद ये जो चने जो है इसको मैंने बना के रखा था, चने डालूंगी ऊपर से। ये जब ठंडा हो जाए फिर हम डालेंगे। धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर, ये सब चीज़ें अपनी पसंद से आप डाल सकते हैं जितना डालना हो। ये मैं थोड़ा थोड़ा दही डाल रही हूँ जो मैंने फेंट के रखा था। अब मैं ये धनिया पुदीने की इमली की जो चटनी बनाई थी वो, और इमली की जो मीठी चटनी बनाई थी वो डालूंगी, और पापड़ी ऊपर से डाल दूंगी। आप लोगों को आलू के समोसे और धनिया पुदीने की जो इमली की चटनी है वो, और इमली की अगर चटनी मीठी चटनी की रेसिपी चाहिए तो मैं लिंक दूंगी, तो आप उसमें जाकर रेसिपी देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप इसे बनाएं, अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, और फिर किसी नए रेसिपी के साथ इंशाल्लाह फिर हाजिर होती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।